दोस्तों आज जानेंगे टॉप 10 बिगेस्ट रेलवे स्टेशन इन इंडिया। चलिए देखते हैं टॉप रेलवे स्टेशन को। नंबर 10 पे आते हैं विजयवाड़ा जंक्शन। नंबर 9 पे आते हैं अहमदाबाद जंक्शन। नंबर 8 पे आते हैं पटना जंक्शन। नंबर 7 पे आते हैं इलाहाबाद जंक्शन। नंबर 6 पे आते हैं कानपुर सेंट्रल जंक्शन। नंबर 5 पे आते हैं चेन्नई सेंट्रल जंक्शन। नंबर 4 पे आते हैं न्यू दिल्ली जंक्शन। नंबर 3 पे आते हैं मुंबई रेलवे जंक्शन। नंबर 2 पे आते हैं सियालदह जंक्शन एंड नंबर 1 पे आते हैं हावड़ा जंक्शन।